हाय गाइस, ये जी एक पेड़ लगाया नया हमने। तो मैंने कहा इनकी एक वीडियो डाल दें ज़रा। काफ़ी देर हो गई थी, वीडियो नहीं लगी कोई। ये कबूतरी हमारे पास नहीं आई थी, कबूतर पुराना ही है ये। अभी इनकी एक झोल निकाल के देखेंगे, ट्राई करके बच्चे के कैसे हैं। तो बच्चे पे फिर दिखाएंगे, निकलते हैं अंडे बच्चे इनके। कबूतरी ने अंडे दे दिए हैं। कबूतरी की आंख दिखाते हैं आपको जी। ये देखें जी, इसकी आंख है, इसकी आंख कुछ डिफरेंट जैसी है, मैली आंख जैसी है इसकी। ये एक अपडेट बच्चों की भी दे दें जी। पिछली वीडियो में बच्चे छोटे थे, अभी थोड़े बड़े हो गए हैं। तो ये देखें जी, ये लल सिरों के बच्चे हैं। इनको खोलना भी हमने, एक बच्चा हल्का खोला था। दे ट्राई करेंगे कि कैसे उड़ते हैं। जब उड़ाएंगे तो फिर इनकी वीडियो बनाते हैं, फिर उड़ा उड़ा के देखते हैं कैसे उड़ते हैं, फिर वीडियो भी बनाएंगे साथ। उड़ते हुए की वीडियो दिखाएंगे फिर। चलें गाइस, ओके जी, टेक केयर, बाय बाय।